मशहूर है और बहुत से लोग वहाँ पे जाते हैं, टूरिस्ट जगह है। तो यहाँ पे आपको आगे बताएंगे कौन सी जगह है, वहाँ जाके आपको सारा व्यू जो है वो भी आपको दिखाएंगे। तो अभी हम मौजूद है यहाँ नवाज शहर में, यहाँ से निकल रहे हैं अभी उस जगह की तरफ। साथ साथ आपको रास्ते में भी आपको जा रहे हैं अभी, तो वहाँ जाके आपको व्यूज़ दिखाएंगे। यहाँ रास्ते में जितनी भी व्यूज़ है वो भी आपको साथ साथ दिखाएंगे, तो हमारे साथ अच्छा गाइस, तो तकरीबन 40 मिनट का रास्ता हमने तय किया है और हम अभी पहुंचने वाले हैं अम्ब्रेला वाटरफॉल। तो आपको भी अम्ब्रेला वाटरफॉल लेकर जाते हैं, वहां के व्यूज़ आपको भी साथ साथ दिखाते हैं। यहां के व्यूज़ आप देख ले, बहुत ही ज़बरदस्त व्यू है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की कुदरत को देखे बहुत ही ज़बरदस्त नज़ारे हैं। तो जाते हैं अभी वहाँ पे अम्ब्रेला वाटरफॉल पे, आपको भी साथ साथ दिखाएँगे और ख़ुद भी इंजॉय करेंगे। तो आप हमारे साथ रहें। और एक बात आपको बताता चलूं कि रोड बहुत ही ज़बरदस्त, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको रोड दिखाता हूं। यहाँ का रोड जो है बहुत ही ज़बरदस्त रोड है, बिल्कुल साफ़ सुथरा रोड है। रास्ते में थोड़ा रोड जो है वो ख़राब है, लेकिन आगे का रोड जो है बहुत ही ज़बरदस्त, बिल्कुल फिट रोड है। तो रोड मैं आपको दिखाता हूँ। आप गाइस देख ले, इतना ज़बरदस्त रोड है, मतलब बिल्कुल साफ़ सुथरा रोड है। सारा रोड जो है वो इसी तरह ही है। आगे रास्ते में थोड़ा सा ख़राब है, लेकिन आगे जो जितना भी रोड है अम्ब्रेला वाटरफॉल तक, तो वो बिल्कुल ही साफ़ सुथरा रोड है। तो आप बाइक पे भी आ सकते हैं, गाड़ी पे भी आ सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ का जो मौसम है वो भी काफ़ी बेहतर है, बहुत ही ज़बरदस्त मौसम है। तो हमने खुबानी लिया है साथ में, बहुत ही मज़े के 50 रुपये का ये केला, गर्म है थोड़ा, लेकिन ये बहुत ही ज़बरदस्त है। ये देख सकते हैं आप, बहुत ही ज़बरदस्त। नासर की वजह से हमें 320 रुपये का जो है चालान हो गया है। 630 रुपये थे, लेकिन हमने एक्सक्यूज़ किया उसको, तो उन्होंने 320 रुपये का जो है चालान दिया है। ये कितना फ़ी है? 50 रुपये। 50 रुपये खड़े करना हाँ, इतने लोग आए, टूरिस्ट आए हैं बहुत। ये देखें। अच्छा जी, तो ये अभी हम जा रहे हैं नीचे अम्ब्रेला वाटरफॉल की तरफ। तो यहाँ से तकरीबन नीचे भी बहुत जगह है, वो आप नीचे देख सकते हैं। लोग जा रहे हैं, इधर से जाते हैं अभी, तो उधर से सीधा जाते हैं ना, इधर से किस तरफ जाते हैं? तो गाइड पीछे हमारे तरफ करो ना। हाँ जी, नहीं नजर आती, थोड़ा और ऊपर करो। हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम जी। रास्ता जा रहे हैं, ये लोग जा रहे हैं नीचे अम्ब्रेला वाटरफॉल की तरफ नीचे। तो ये टूरिस्ट आए हैं, बहुत लोग आए हैं बहुत। ये हम जा रहे हैं नीचे की तरफ। या
घुमाओ ना यार इधर हमारे साथ। तो गाइस नासिर खान पहुंच गया नीचे, वो नीचे देख सकते हैं आप। ये है जी अम्ब्रेला वाटरफॉल, वो नीचे आप देख सकते हैं लोग हैं, ये सामने जो है वो ये सारा जो है आपको अम्ब्रेला वाटरफॉल ये है जी। रास्ता बहुत ख़राब है नीचे जाने के लिए, लेकिन हम फिर भी जा रहे हैं, आपको लेकर जाते हैं आपको नीचे तक। ये जी, ये वो लोग आए हुए हैं जी, ये देखिए आप। जाओ मरा देख सकते हैं इस वक्त बहुत आपके भाई ये आराम से जाओ ना, गिर जाओ। इन भाइयों को ना गिराओ यार, ये बाहर से आए हुए हैं, इनको अच्छा गाइस, तो फाइनली हम पहुंच गए हैं अम्ब्रेला वाटरफॉल। ये आप देख सकते हैं नीचे बहुत ज़्यादा टूरिस्ट जो है वो आए हुए हैं यहाँ पे। ये देखिए आप, ये टूरिस्ट आए हुए हैं यहाँ पे बहुत सारे। यूके तो आया बना दसो जी। हाँ जी बोले। हम रावलपिंडी से हैं, आप कहाँ से हैं भाई? हम भी फैजाबाद से हैं। चलो भाई बहुत ज़बरदस्त जगह, बहुत अच्छी जगह, यहाँ पे आए एंजॉय करें। बहुत अच्छा, मतलब यहाँ का मौसम भी बहुत अच्छा है और बहुत एंजॉय है। यहाँ के लोग भी बहुत अच्छे हैं भाई जान। चचकेंगे आप भाई? बहुत सारा मुल्तानो आया जी। अच्छा ये भाईजान हमारे पीर साहब हैं। हाँ जी, ये पीर साहब हैं। इनके बैठ हैं ये सारे कैमरा इनकी तरफ घुमाए। सरप्रस्त आला ये है हमारे। थैंक यू भाई, थैंक यू। अच्छा गाइस, तो हम आए हैं यहाँ पे अम्ब्रेला वाटरफॉल पे। तो ये बहुत सारे लोग आए हैं, बहुत टूरिस्ट आए हैं, लेकिन यहाँ पे एक बात जो मुझे पसंद नहीं आई वो ये है कि यहाँ पे जितने भी लोग आते हैं यहाँ सफाई का ख्याल नहीं रखते। इतना गंद बनाया हुआ है, जहाँ पे खाते हैं वहीं पर छोड़ जाते हैं। इतना गंद बनाया हुआ है, इतना गंद, तो उसकी वजह से हमारा जो यहाँ का पानी है वो भी गंदा हो गया है, सारा पानी गंदा हो गया है, पानी का कलर बिल्कुल चेंज हुआ है। तो जो भी लोग आए यहाँ पे, टूरिस्ट जो भी आए यहाँ पे आए एंजॉय कर ले। बहुत ही खूबसूरत जगह है, बहुत ही खूबसूरत जगह है बहुत। और यहाँ आए, यहाँ एंजॉय करें, लेकिन यहाँ के माहौल का, यहाँ के एनवायरनमेंट का ख्याल रखें कम से कम। यहाँ जितने भी लोग आए इतना गंद बनाया हुआ है, इतना गंदगी बनाया हुआ है कि मैं क्या बताऊँ आपको। मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊँगा भी जो यहाँ पे लोगों ने गंद बना हुआ है। तो मेरा एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से
आए यहाँ पे आए खूब इंजॉय करें, लेकिन यहाँ के माहौल, यहाँ के इन्वायरमेंट को गंदा न करें प्लीज़। जहाँ पे आप खाते हैं वहाँ इकट्ठा करके एक साइड पे रखा करें। वहाँ ये लोग यहाँ पे खाते हैं और गंद जो है वो आके इधर पानी में फेंकता है, जिसकी वजह से हमारा सारा पानी जो है वो गंदा हो गया। तो ये मेरा एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आए यहाँ पे इंजॉय करें, लेकिन यहाँ गंदगी न बने प्लीज़। देखिए यहाँ पे जो भी लोग आए यहाँ पे गंदगी न फैलाए। ये आप देख सकते हैं कितना गंदगी फैलाया हुआ है। ये देखिए नीचे उधर सामने वो देखिए आप, इतनी गंदगी फैलाई हुई है कसम से यार। ये अल्लाह की कुदरत है, यहाँ आए इंजॉय करें, लेकिन यहाँ की खूबसूरती को ख़राब न किया करें प्लीज़। ये देखें आप कितनी गंद फैली हुई है, आपको नज़र आएगा। लोग बहुत आए, टूरिस्ट बहुत आए, लेकिन ये कि गंदगी बहुत फैलाई हुई है। इसकी वजह से हमारे जो पानी है, एनवायरनमेंट में बहुत असर पड़ता है, पानी भी सारा गंदा होता है। वो आप देख ले कितना इतना बहुत जो गंदगी फैलाई हुई है, वो सामने आप देख ले, ये देख ले आप कितनी गंदगी फैलाई हुई है, ये देख ले। तो काइंडली जो भी यहाँ पे आए तो गंदगी न फैलाए प्लीज़। अच्छा जी, तो अभी हम वापस जा रहे हैं। ये हमारा आखिरी पॉइंट है, यहाँ से हम व्लॉग को एंड करेंगे। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।